Yes, very good morning. So we were revising lines and angles. Example number first, it was going on. Let us continue. Example number one. There are two intersecting lines. One is PQ and another is RS intersecting at the point O. O point pe do line hai, PQ and RS. They are Vidya, you also have not given the test. Yes, ma'am. Hai na? Bahut achhi baat hai. PQ and RS are two intersecting lines intersecting at the point O such that angle POR ratio angle ROQ, this is 5:7. POR ratio ROQ, this is given to be 5:7. We want to find all the angles. Whose bottle is this? Take your bottle back. So, you know, whenever we are given the ratio of certain things, we take the, we let the things like taking the constant of ratio. So let us take angle POR to be 5x and angle QOR. Dhare, you come to second bench here. जिया के पिछले वाला बेंच हाँ आ जाओ इधर कम हियर सेकंड बेंच लेट एंगल पीओआर इक्वल टू 5x एंड एंगल आरओक्यू इक्वल टू 7x दिस इज 5x दिस इज 7x राइट Now these angles, they are sitting on a line. They are forming linear pair. So their sum will be 180 degree. 5x plus 7x, 180 being linear pair. X comes out to be 15. Therefore, angle POR 5x 75 ROQ 7x 105 okay we want to find the rest of the angles as well you know this angle POS this is vertically opposite to ROQ so you will write angle POS is equal to ROQ, vertically opposite angles. So POS is also 105. Now SOQ by using the same concept, SOQ is equal to POR using the concept of vertically opposite angles. So this is also equal to 75. जैसे कि यहाँ पे ऐसे क्वेश्चन अगर मैं मेरे माइंड में एकदम से आ रहा है ऐसे फ्रेम हो जाए कि दिस क्वेश्चन इज गिवन इतने दिनों के बाद आ गया तो सिट स्ट्रेट हाँ जी ना कोई क्लास लगानी ना कोई कुछ पता नहीं कैसे पास होना ऐसे जैसे आ सकता है इन दिस फिगर दिस रेशियो इज गिवन सम ऑफ एंगल आर ओ क्यू एंड एस ओ क्यू इज ऑप्शन दिए हुए 180, sum of these two angles. Question can be framed like this. Question can be formed like this also. ठीक है? चलिए. Next example देखो. Example number two. There is a straight line POQ like this. We are having a straight line. On this straight line, a ray OS is stand. OS stand. This is ray which stands on the straight line PQ. And ray OR and OT are the bisector. जैसे ही हमने ray OS बनाई, we are getting an angle POS and another angle SOQ. These two angles are formed. One is POS and SOQ. It is given that OR is bisector of POS.
and OT is bisector of angle SOQ. OR and OT, they are given to be the bisectors. Moreover, it is given that angle POS is equal to X. This full angle POS, it is given to be X. We want to find angle ROT. देखो बेटे, अगर हम ROT की बात करें, फिगर के अकॉर्डिंगली अगर हम देखें, this ROT, this is the sum of two angles, ROS and SOT. ROS and SOT, this is the sum of two angles. One is ROS, another is SOT. That means if you know ROS and SOT, you can easily find the value of iski ROT. So if you see this ROS, agar main itni figure rub kar dun, so you just have see, you just can see angle POS, theek hai, and out of which I need this angle ROS. You know this OR, this is given to be the bisector of angle POS. So ROS, if I am talking about ROS, this will be the half of POS. Using the property of the bisector of angle, I can write angle ROS as half of angle POS. So pehle main alag se ROS find kar dun. Half angle POS. POS is given to be X. This is X by 2. Iski value aagi X by 2. And if I am talking about angle SOT, agar hum SOT ki baat kare, this SOT, अगर दो मिनट के लिए हम इस फिगर को रब करें, तो we know that SOQ, OT is the bisector of angle SOQ. Therefore, this angle SOT, this will be half of angle SOQ. अब देखो, जो हमें find करना है, उसमें एक angle X की terms में है. कोशिश करो कि दूसरा angle जो SOT भी है, उसको भी आप S की X की terms में find कर लो. बहुत खुश हो आप आज, इसलिए खुश हो, भंगड़े ना डालने लग जाना पेपर में कहीं, ठीक है. सो अब हमें जो है एसओ क्यू का, प्लीज राघव, एसओ क्यू का आंसर भी इन टर्म्स ऑफ एक्स हम निकालने की कोशिश करें, देखना जरूर. दिस इज आर, चलो एसओ क्यू अगर मैं एक्स की टर्म में फाइंड करना चाहूं, यू ऑल नो दैट दिस इज एंगल एक्स एंड दिस इज एंगल एसओ क्यू. व्हाट इज द रिलेशन ऑफ एसओ क्यू विद एक्स? लीनियर पेयर. सो इफ आई वांट टू फाइंड एसओ क्यू, दिस विल बी 180 माइनस एंगल एक्स. सो राइट हियर, दिस इज 180 माइनस एक्स. दिस इज इक्वेशन नंबर 2. आरओएस की वैल्यू एक्स बाय 2 आ गई, एंड एसओटी की वैल्यू वी आर गेटिंग half of 180 minus x. Put in this. So ROT, this is ROS plus SOT. ROS is x by 2 and SOT is half 180 minus x. Is half ko andar le jao. You will be having x by 2 plus 1 by 2 into 180 minus x by 2. X by 2 plus 90 minus x by 2. किसी भी तरह से एमसीक्यू में, assertion reasoning में, it can be asked. किसी भी तरह से. सबका सम 180 हुआ. 2x plus 2y 180. 2y is equal to 180 minus 2x. Y is equal to. हाँ जी बेटे, anyone? ये वाला step. 1/2 अंदर जाएगा, दोनों से multiply होगा. Brackets खोलने सीखे हुए हमने. 1/2 180 से multiply, 1/2 x से multiply. ये 180 by 2 90 हो गया.
ये प्लस एक्स बाय टू है, ये माइनस एक्स बाय टू है, दे गेट कैंसिल्ड, वी आर लेफ्ट विद नाइन. ठीक है, उसने यही कहा ना कि ये एक्स ले लो, ये वाई ले लो, यही कह रहे हो आप? अलग अलग ले ले, नहीं अगर हम यहाँ पे वाई ले लेते हैं तो ये पूरा एक्स है बेटे, ठीक कह रहे हो. अच्छा आप वाई को एक्स बाय टू ले लो बाद में, ठीक कह रही है वो, कि अगर मैं इसको वाई ले लू इतने एंगल को, ये पूरा एक्स, बाद में वाई की वैल्यू एक्स बाय टू हो जाएगी, ये सब. चलिए एग्जाम्पल थर्ड, जो डिफिकल्ट है वो सारे करवाऊंगी, कैलकुलेशन वाले आप खुद करोगे. इन एग्जाम्पल थर्ड ही सेइंग दैट ओपी ओक्यू ओआर एंड ओएस आर द फोर रेस, ओपी ओक्यू ओआर ओआर इधर एंड ओएस, दे आर द फोर रेस. वी वॉन्ट टू प्रूव that POQ QOR plus SOR plus POS this is equal to 3. वैसे देखो जरा ध्यान से, अगर हम इसका प्रूफ ना भी करें तो चलेगा, प्रूफ तो है ही नहीं है, सीधी सी बात है. कंप्लीट एंगल है किसी भी एक पॉइंट के अराउंड, सारे एंगल्स होते हैं, देयर सम इज इक्वल टू 360. तो अगर हम इसको बिना प्रूफ के भी याद रख लें तो इट्स ओके, क्योंकि ऑब्जेक्टिव है, प्रूफ रिक्वायर्ड ही नहीं है. ठीक है, रहने दो, प्रूफ क्या करना. लेट अस डू 6.1 सेकंड क्वेश्चन. हाँ जी, लाइन एक्स वाई एंड एम एन दे आर गिवन टू बी इंटरसेक्टिंग लाइन एंड दे आर इंटरसेक्टिंग एट द पॉइंट ओ. एक्स वाई एंड एम एन इंटरसेक्टिंग एट ओ, एंगल पी ओ वाई इज इक्वल टू 90 degrees. POY is given to be 90 degree. This is angle A, this is B, and this is C. A ratio B is given to be 2 ratio 3. A ratio B की वैल्यू हमारे पास 2 ratio 3 दी हुई है. सबसे पहले तो एक चीज ध्यान से देखो, if this angle is 90 degree, these two are sitting on a straight line, they are forming linear pair, this whole angle will be, पूरा एंगल 90 होगा, और इस पूरे 90 में हमारे पास ए एंड बी बैठे हुए हैं, उनकी रेशियो दी हुई है. सो लेट अस टेक ए टू बी 2x एंड बी टू बी 3x. ए को आपने 2x लेट कर लेना और बी को 3x, राइट. नाउ दिस ए एंड बी अकॉर्डिंग टू दिस फिगर देयर सम इज इक्वल टू 90. नाउ A plus B 90, 2x plus 3x 90, 5x 90, x की वैल्यू 18 आ गई. When x is 18, you can have A to be 2x 36 and B to be 3x 54. A की वैल्यू हमारे पास 36 आ गई एंड B की वैल्यू 54. Now we want to find the value of angle C as well. B plus C is equal to 1. B and C, they both are collectively forming linear pair. So you can write.
value of b is 54 and accordingly c is 56. मैं तो कुछ भी नहीं बोली बीच में, मुझे बोलने का कोई हक ही नहीं है, उसने शुरू किया, उसने बीच में इंटरप्ट किया, वो अपने आर्गुमेंट कर रहा है, वो अपनी दे रहा है. हु एम आई हियर ऑडियंस, है ना? क्वेश्चन नंबर थर्ड. In the given figure, we are having a triangle PQR. PR is extended up to T and QR is extended to both of the sides to the point T and S. T and S point ke tak unko extend kiya gaya is line segment. So right side pe T point tak and left side pe S point tak we have extended. Aur isme अगर हम एमसीक्यू देखें तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? पी क्यू एस इज इक्वल टू पी आर टी. एंड मोर ओवर वी आर गिवन एंगल पी क्यू आर इक्वल टू पी आर क्यू. आपको कोई प्रॉब्लम है, आपने किसी से बात करनी, आप कर लो, मैं बाद में पढ़ा लूंगी, कोई बात नहीं. PQR is equal to PRQ. अब यहां पे वन मोर यू कैन से ऑप्शन कैन बी गिवन टू यू अलॉन्ग विद दिस. ये तो है ही है ट्रू. साथ में अगर ये भी लिखा आ जाए दैट PQ is equal to PR, that will also going to be true because sides opposite to the equal angles will be equal. So ध्यान से ये रट्टा नहीं लगा लेना कि ये सम तो हमने क्लास में किया था और इसका एमसी का आंसर ये नहीं. अच्छे से कोई भी क्वेश्चन है मोल्डेड हो सकता है, उसको अच्छे से देख के फिर अपना करेक्ट एमसीक्यू जो है वो टिक करना, ठीक है? चलिए, तो नाउ वी वांट वी हैव पीक्यूआर इज इक्वल टू पीआरटी. अब पीक्यूआर के साथ हमारे टारगेट का जो एंगल एसोसिएटेड है वो है पीक्यूएस इधर से, और पीआरक्यू के साथ हमारे टारगेट का जो एंगल एसोसिएटेड है वो है पीआरटी. This PQR, this is related to PQS by some type of angles and that is linear pair. If I am asking you what is the sum of PQR and PQS, your answer will be 180. Sum 180 है इसका, ठीक है? तो अगर एक एंगल की वैल्यू निकालनी हो, this PQR, this will be equal to 180 minus angle PQS using the concept of linear pair. Similarly, it is PRQ. If you want to apply the concept of if we are applying the concept of linear pair and we want to find the value of PRQ, this will be 180 minus PRT. One eighty get cancelled. So you are having minus angle PQS minus angle PRT. माइनस माइनस गेट कैंसिल. पी क्यू एस इज इक्वल टू पी आर टी, हेंस टू. कुशान प्रधानमंत्री दी साइन नहीं है, हेंस टू है, बड़ा खुश है. यस, लीनियर पेयर बच्चे एक ही लाइन पे बनने वाले दो एंगल्स का सम 180. दे दोनों साइड एक लाइन पे बैठे हुए, दो एंगल्स लीनियर पेयर, बीच में रे होनी चाहिए. दिस इज वॉकिंग, दिस लाइन इज वॉकिंग एज रे पी क्यू. क्वेश्चन नंबर फिफ्थ.
POQ is a line. OR is a ray perpendicular to POQ. Ray OR, it is perpendicular to line POQ. That means it is forming angle 90 degree to the both side wherever it is meeting line POQ. Dono side, ye 90 degree ka angle jo hai, wo form kar rahi. There is another ray OS lying between OP and OR. OS is another ray which lie between these two rays. We want to prove ROS is equal to half of angle QS minus angle POS. ROS is equal to half of angle QOS minus angle POS. अब देखो पूरी फिगर में this is ROS. दो एंगल्स का सम हमें जो है वो 90 डिग्री दिया हुआ है. दो एंगल्स यहाँ पे 90 डिग्री के इक्वल है. एक तो ये पूरा एंगल 90 डिग्री है, एक ये वाला एंगल 90 डिग्री. देखें जरा, फर्स्ट ऑफ ऑल इफ वी कंसीडर द लेफ्ट साइड ऑफ द फिगर वी विल बी हैविंग ROS प्लस POS, दिस इज इक्वल टू 180 डिग्री. ROS plus POS, sorry, 90 degree. This is 90 degree, right? So, यहां से अगर मैं ROS की वैल्यू निकालू 90 माइनस POS, मेरा टारगेट ROS है. सो उसी के अकॉर्डिंगली मैंने लेफ्ट साइड ऑफ द फिगर को कंसिडर किया और वहां से ROS की वैल्यू को फाइंड कर लिया. और अगर मैं राइट साइड ऑफ द फिगर से भी आपको बोलूं कि ROS की वैल्यू फाइंड करो तो कैसे निकालोगे? फाइंड द वैल्यू ऑफ ROS. इतनी फिगर मैंने रब कर दी, एक रीजन है बिकॉज मुझे अपने अभी तक के इक्वेशन नंबर वन में कहीं भी QOS नहीं दिखाई दे रहा, इसलिए मैंने QOS को छोड़ के बाकी सारी फिगर रब कर दी. ROS, आप ROS इज इक्वल टू QOS माइनस RO. यहां से मैंने SOQ को इन्वॉल्व करते हुए, बिकॉज इन माई प्रूफ SOQ इज द पार्ट, इक्वेशन नंबर वन में कहीं SOQ आया नहीं है. That's why I am taking this much part of the figure and getting ROS by subtracting ROQ from QOS. Reason सिर्फ एक ही है कि मुझे अपने प्रूफ में QOS चाहिए और ROS को मैं छोड़ नहीं सकती, इसलिए मैंने ROS को QOS की हेल्प से फाइंड करने की कोशिश की. What is the value of this angle? 90 degree. This is the second equation. Proof में two भी तो चाहिए. ROS, ROS, let us add them to get two. So we will write 1 plus 2 gives left hand side and right hand side getting add, and this is 90 minus POS plus QOS minus 90. तारे जमीन पे आ गए हैं, उधर की तरफ देख रहे हो. चलिए, सो इधर देखो बेटे, बोर्ड की तरफ. यस, ROS प्लस ROS टू टाइम्स ROS. 90 कट, पॉजिटिव साइन वाले को पहले लिख लो. दैट मीन्स एंगल QOS, वी आर वेरी मच नियर टू आवर प्रूफ. जस्ट टेकिंग दिस टू ऑन द राइट हैंड साइड वी गेट द प्रूफ. ROS हाफ ऑफ एंगल QOS. MCQ में ROS इज इक्वल टू POS माइनस QOS. ROS इज इक्वल टू
हाफ हटा के 1/4 लिख दिया, ठीक है, आर ओ एस इज इक्वल टू आर ओ क्यू माइनस कुछ भी लिखा जा सकता है, एंड एट दैट टाइम द प्रूफ विल हेल्प यू। देखो तब प्रूफ हेल्प ही नहीं कर पाएगा, कैसे, क्योंकि जब हम इस क्वेश्चन को प्रूफ करते हैं हमारा टू प्रूफ हमारे सामने होता है, उसके दे उसको देख के हम क्वेश्चन को करते हैं। वहां पे अगर चार चार चीजें हैं तो कोई किसको सामने रखोगे अपने, थोड़ा सा इसको याद रखना पड़ेगा, ठीक है ना। हाँ जी बेटे, उठ जाओ बच्चे, उठ जाओ। हाँ चलो क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 6, इट इज गिवन दैट एंगल एक्स, आप दोनों ना पहले बातें कर लो गर्ल्स, देन आई विल टीच। बातें आप ऐसे नहीं वर्बली नहीं कर रहे हो, आप एक दूसरे की तरफ देखते हो, फिर कुछ इंटरेक्शन करते हो, फिर आपको समझ आती है दूसरे की बात, फिर आप हंस पड़ते हो, एंड दिस डिस्ट्रैक्ट्स मी। बेटर है कि आप अच्छे से बात कर लो, होगी बात, शुड आई प्रोसीड, सोच लो दोनों, सोच लिया। चलो इन द गिवन फिगर, इट इज गिवन, फिगर नहीं गिवन, फिगर वी हैव टू मेक, इट इज गिवन दैट एंगल एक्स वाई जेड दिस इज इक्वल टू 64 degrees। एक्स वाई जेड गिवन टू बी 64 degrees, एंड एक्स वाई इज प्रोड्यूस टू अ पॉइंट पी। अब एक्स वाई को पी पॉइंट तक प्रोड्यूस कर दो, फिगर किसी भी तरह से बन सकती है, आप एक्स वाई जेड वाई एक्स को नहीं बोल रहा, इसमें ऑर्डर मैटर करता है। एक्स वाई इज प्रोड्यूस टू बी, इफ रे वाई क्यू बाइसेक्स जेड वाई पी, वाई क्यू रे ने जेड वाई पी एंगल को बाइसेक्ट किया, फाइंड एक्स वाई क्यू एंड रिफ्लेक्स एंगल एक्स वाई क्यू, हमें एक्स वाई क्यू और उसके रिफ्लेक्स की जो वैल्यू है वो फाइंड करनी है। सबसे पहले तो ये जो एक्स वाई क्यू है, इट इज कंसिस्टिंग ऑफ टू एंगल्स, वन इज नोन टू अस 64, अनदर इज नॉट नोन टू अस, विल फाइंड इट। दिस होल एंगल, सबसे पहले ये पूरा एंगल फाइंड करो, कैसे, लीनियर पेयर से, जेड वाई पी प्लस 64 इक्वल टू 180 लीनियर पेयर, सो जेड वाई पी इज इक्वल टू 160, राइट। हमें चाहिए जेड वाई क्यू, जेड वाई क्यू जेड वाई पी का क्या होगा, ड्यू टू द प्रॉपर्टी ऑफ बाई सेक्टर, दिस कम्स आउट टू बी 58। तो हमें फाइंड करना था एक्स वाई क्यू, 64 प्लस 58 और फिर उसका रिफ्लेक्स। चलिए जब जी, डू सेंड आवर अटेंडेंस प्लीज।